दोस्तों, आपने भक्त तो बहुत देखे होंगे, लेकिन क्या आपने किसी हंस को श्री कृष्ण का इतना बड़ा दीवाना देखा है? जी हाँ, ये नजारा है गोवर्धन की परिक्रमा का। देखिए कैसे ये दिव्यांग व्यक्ति अपनी भक्ति में लीन है और इनका ये छोटा सा साथी बिल्कुल परछाई की तरह उनके साथ रोजाना परिक्रमा लगाता है। ना कोई रस्सी है, ना कोई जंजीर, इसे बांध रखा है तो बस ठाकुर जी के प्रेम ने। इसे कहते हैं निश्चल भक्ति, जो इंसान और बेजुबान का फर्क मिटा देती है। इस अद्भुत जोड़ी को देखकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मुझे यकीन है आपका दिल भी अभी वही बोल रहा होगा जो मेरा दिल बोल रहा है।